दमोह से प्रत्याशी और पूर्व केंद्रीय मंत्री प्रहलाद पटेल ने एग्जिट पोल के नतीजे आने के बाद कहा कि वो पहले से ही आश्वस्त थे, केंद्र में बीजेपी की ही सरकार बनेगी। विपक्षी दलों ने कटाक्ष करते हुए कहा, एग्जिट पोल पर प्रश्न चिन्ह लगाना उनकी आदत है। वहीं प्रदेश में कांग्रेस सरकार गिराने की बात पर प्रहलाद ने किसी भी प्रकार की टिप्पणी से इनकार किया, लेकिन कांग्रेस की कार्यप्रणाली पर सवाल उठाते हुए कहा, कांग्रेस जिस तरह से चल रही है उनकी सरकार खुद ब खुद गिर जाएगी। तो कांग्रेस की कार्यप्रणाली को लेकर सवाल उठाए गए हैं और ये कहा गया है खुद ब खुद कांग्रेस की सरकार गिर जाएगी। दमोह की ये खबर है जहां पर एग्जिट पोल पर सवाल विपक्ष उठा रहा है। ज्यादा जानकारी लेंगे, विवेक हमारे संवाददाता हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। विवेक, आपसे हम जानना चाहेंगे, ये जो विपक्ष लगातार सवाल उठा रहा है ईवीएम को लेकर, एग्जिट पोल के नतीजे जो आ रहे हैं उससे बीजेपी की सरकार बनती नजर आ रही है, लेकिन विपक्ष का जो कहना है उसके बाद अब पलटवार करते हुए ये कहा गया कि कांग्रेस की सरकार तो खुद ब खुद गिर जाएगी। क्या कुछ ज्यादा जानकारी है खबर को लेकर? बिल्कुल सर, मैं आपको बताना चाहूंगा कि कल बातचीत के दौरान प्रहलाद पटेल ने साफ तौर पर कहा कि ईवीएम जो एग्जिट पोल एनडीए के समर्थन में आ रहे हैं, वहीं कांग्रेस जो सवाल उठा रही है कि ईवीएम मशीन के साथ छेड़छाड़ की जा रही है, तो इस पर साफ तौर पर कहा कि ये कांग्रेस की विपक्षी की बौखलाहट है और कांग्रेस की सरकार मध्य प्रदेश में खुद ब खुद ही गिर जाएगी, ये साफ शब्दों में प्रहलाद पटेल ने कहा है। जी बिल्कुल विवेक, साथ ही जो एग्जिट पोल के नतीजे आए हैं उसके अनुसार केंद्र में जो है बीजेपी की सरकार बनती नजर आ रही है, लेकिन अगर मध्य प्रदेश की हम बात करें तो कांग्रेस ने उस वक्त सवाल क्यों नहीं उठाए? क्योंकि उस वक्त भी जब उनकी जीत हुई तो ईवीएम को लेकर सवाल नहीं उठाए गए। बिल्कुल साफ तौर पर देखा जा रहा है कि जैसा कि प्रदेश में कांग्रेस की सरकार काबिज है और जब एनडीए के एग्जिट पोल में एनडीए के जो आंकड़े हैं वो साफ तौर पर दर्शा रहे हैं कि केंद्र में फिर नरेंद्र मोदी की सरकार काबिज होने वाली है, जिसको लेकर कांग्रेसियों में बौखलाहट है और कहीं न कहीं इसी मामले को लेकर वो सवाल उठाते नजर आ रहे हैं। यानी कि बौखलाहट ही समझा जाए इसे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका विवेक तमाम जानकारी के लिए।